इस चैनल पर जो सूचनाएं प्रेषित की जा रही है वह आयुर्वेदिक आदि की पुस्तकों व प्रचलित मान्यताओं पर आधारित है। इनको उपयोग में लाने से पहले उचित वैद्य आदि से परामर्श करके प्रयोग में लाना चाहिए। इसकी कोई जिम्मेदारी चैनल की नहीं होगी। प्रस्तुतकर्ता डॉक्टर भानु प्रताप तिवारी BAMS। वक्ष रोग पार्ट 5 खांसी में प्रयोग हेतु कुछ आयुर्वेदिक चिकित्सा योग। नंबर 1, वासापत्र स्वरस को शहद के साथ मिलाकर सेवन करने से पुरानी खांसी, श्वास और क्षय रोग में बहुत फायदा होता है। नंबर 2, 10 ग्राम शतावरी, 10 ग्राम अड़ूसे के पत्ते और 10 ग्राम मिश्री को 150 मिलीलीटर पानी के साथ उबालकर दिन में 3 बार पीने से सूखी खांसी मिटती है। नंबर 3, खांसी में शतावरी के सूखे मूल का धुआं सूंघने से लाभ होता है। नंबर 4, शलजम को काटकर, भूनकर, नमक डालकर सेवन करने से खांसी में लाभ होता है। नंबर 5, शिकाकाई की फलियों का फांट बनाकर 15 से 30 मिली फांटका का सेवन करने से श्वास तथा खांसी में लाभ होता है। नंबर 6, सूखी खांसी शिकाकाई की फलियों के 1 से 2 ग्राम चूर्ण का सेवन करने से सूखी खांसी का शमन होता है। नंबर 7, 250 से 500 मिग्रा सर्पगंधा चूर्ण को शहद के साथ सेवन कराने से कुक्कुर खांसी में लाभ होता है। नंबर 8, सिंघाड़ा, कमलगट्टा, नौलसार तथा पिप्पली में मधु एवं शर्करा मिलाकर सेवन करने से पित्तज खांसी में लाभ है। नंबर 9, पके हुए सेब के स्वरस 100 मिलीलीटर में मिश्री मिलाकर पिलाने से सूखी खांसी तथा मूर्छा में लाभ होता है। नंबर 10, खांसी विशेषकर सूखी खांसी में कटसरैया के पत्तों का क्वाथ बनाकर 15 से 20 मिली क्वाथ में आवश्यकतानुसार अधिक भी ले सकते हैं। शुद्ध शहद मिलाकर दिन में 2 से 3 बार पिलाने से तुरंत आराम हो जाता है। नंबर 11, 5 मिलीलीटर आर्द्रक हरड़, अडूसा की पत्ती, मुनक्का, छोटी इलायची, इन सबसे बने 10 से 30 मिली क्वाथ में मधु और चीनी मिलाकर दिन में 3 बार पीने से श्वास, सांस फूलना, खांसी और रक्तपित्त रोग में लाभ होता है। नंबर 12, 500 मिलीग्राम पारिजात छाल चूर्ण को पान में रखकर सेवन करने से खांसी का शमन होता है। नंबर 13, हल्दी को भूनकर चूर्ण बनाकर 1 से 2 ग्राम चूर्ण में मधु अथवा घृत मिलाकर खाने से खांसी में लाभ होता है।